हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि जो चार्जर का जो वायर होता है, केबल, जिसमें कि इस तरह का गंदा लग जाता है। यहाँ देख सकते हैं इस प्रकार से, जो कि मेरा ये चार्जर Vivo V20 मोबाइल का चार्जर है, जो कि जिससे मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो दोस्तों, इसको मैं सिंपली साफ़ कैसे करूँगा। तो दोस्तों, इसके लिए हमें सैनिटाइज़र की ज़रूरत होगी और एक इरेज़र की। तो अगर सैनिटाइज़र से करेंगे तो इरेज़र का उपयोग नहीं करेंगे, अगर इरेज़र से करेंगे तो इसका उपयोग नहीं करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सैनिटाइज़र का उपयोग करेंगे। आगे सैनिटाइज़र से आधा साफ़ करेंगे, उसके बाद इरेज़र से, और देखेंगे कौन सा बढ़िया साफ़ करता है। तो सबसे पहले एक कपड़ा लेंगे और इसमें थोड़ा सा जो सैनिटाइज़र है वो ले लेंगे। इसके बाद हम यहाँ इस प्रकार से तार में लगाएंगे और इसको घिसेंगे। तो दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं हमारा जो चार्जर है वो अच्छी तरीके से साफ़ हो चुका है। ये सैनिटाइज़र से मैंने साफ़ किया है। यहाँ देख सकते हैं एकदम नए जैसे की तरह नए जैसा दिख रहा है। उसके बाद यहाँ से देख सकते हैं इधर अभी भी गंदा है। इसको हम इरेजर से साफ़ करेंगे और देखते हैं कौन सा बढ़िया साफ़ कर सकता है। तो उसके बाद मैं इरेजर ले लेता हूँ। तो दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं हमारा जो रबड़ से जो साफ़ हुआ है कुछ इस प्रकार से साफ़ हुआ है, जो कि अभी भी गंदा लग रहा है। यहाँ देख सकते हैं साफ़ तो उतना बढ़िया से हुआ नहीं है, लेकिन इधर जो हमारा सैनिटाइज़र वाला है ये तो अच्छी तरीके से साफ़ हो चुका है और इसमें टाइम जो है वो कम लग रहा है। तो दोस्तों, सबसे बढ़िया जो तरीका है ये वायर साफ़ करने का वो है सैनिटाइज़र से। कभी भी साफ़ कीजिएगा तो सैनिटाइज़र से ही साफ़ कीजिएगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अब नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, शुक्रिया।